पालक बेसन ढोकला बनाने के लिए लेंगे पालक, बेसन, चिली गार्लिक पेस्ट, नमक, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, चीनी, नींबू का रस मिक्स करेंगे। ज़रूरत के हिसाब से पानी डालेंगे। थिक कंसिस्टेंसी रखनी है। ऐड करेंगे स्टीमर में। 15 मिनट स्टीम करेंगे। कट करेंगे पीसेस में। तड़के के लिए लेंगे तेल, राई, सफ़ेद तिल, कटी हुई हरी मिर्च, स्टीम किए हुए ढोकला मिक्स करेंगे। तैयार है पालक बेसन ढोकला।